સુરતના ઉમરા પોલીસ સ્ટેશનની હદમાં હવે ભગવાનના મંદિરોને પણ નિશાન બનાવવામાં આવ્યા છે સુરતના ઉમરા પોલીસ મથકની હદમાં બે મંદિરોમાં એટલે કે મગદલ્લા ગામ ખાતે આવેલ રૂંડનાથ મહાદેવ મંદિરમાં અને વેલેન્ટાઇન સિનેમા પાછળ આવેલ શ્રી માતા મહિમા મંદિર ખાતે ઘરફોડ ચોરીને અંજામ આપનાર બે રીઢા ચોરો મહારાષ્ટ્રના જલગાંવના અને હાલ મગદલ્લા ગામ ખાતે રહેતા દીપક એકનાથ સોનવણી અને દીપક રવિન્દ્ર જાદવને ઝડપી પાડવામાં આવ્યા છે थी रोकड़ा थी से रोकड़ा रूपया मोबाइल फोन सहित अठावी कर दो तारीख बना की, की, की रुन्द्राथ महादेव मंदिर में चोरी थी। इन लोगों को एग्जैक्ट आइडिया नहीं था कि दान पेटी में कितने रुपए हैं तो अंदाज से उन्होंने काली मंदिर में पांच हजार और रुन्द्राथ मंदिर में साठ की चोरी की फरियाद दी थी जिसकी की जान होते ही पुलिस स्टेशन के स्टाफ तपास में लग गए और सीसीटीवी और गाड़ियों का चेक करते करते उन दोनों आरोपियों को अरेस्ट डिटेन कर लिया गया और अभी अरेस्ट करने का प्रोसेस चालू है आरोपियों के पास से कुल अठारह हजार दो सौ तीस का मुद्दा माल और दो मोबाइल कब्जे किया गया है आरोपियों ने ऐसा बताया कि लगभग पच्चीस हजार के अराउंड का ही उसमें जो दान पेटी थी उसमें मुद्दा माल था बाकी आगे की तपास अभी हम कंटिन्यू कर रहे हैं इट्स एक आरोपी का नाम दीपक सोनवने है और दूसरे आरोपी का नाम दीपक यादव है ये दोनों मूल महाराष्ट्र के हैं बट पिछले तीन चार सालों से सूरत में ही रहते हैं और दीपक यादव के खिलाफ पहले भी पिदला के दो तीन केसेस उमरा पुलिस स्टेशन में हो चुके हैं और आगे की तपास हम जारी कर रहे हैं माननीय न्याय मुख्यमंत्री श्री की सूचना ऐसी है कि, कि किसी भी मंदिर के चोरी में जो आरोपी इन्वॉल्व हो उनको उनपे स्ट्रिक्ट से स्ट्रिक्ट एक्शन लेना है क्योंकि इस तरह से एक्टिविटी करने पर धार्मिक लागू दुभाने की पॉसिबिलिटी रहती है और इसी अनुसार मान्य सीपी सर के सूचना मुझे इमीडिएटली एक्शन लेकर के इन दोनों आरोपियों को धरपकड़ कर ली गई है